हेलो फ्रेंड्स। अक्सर कई लोगों के दिमाग में एक क्वेश्चन रहता है कि पियानो पर हारमोनियम कैसा साउंड करेगा। तो मेरे पास यामाहा PSR E373 है। इसके ऊपर मैं आपको आज डेमोन्स्ट्रेट करके बताऊं कि हारमोनियम कैसा साउंड करता है। इस पे हारमोनियम के 3 ऑप्शंस हैं: सिंगल रीड, डबल रीड और ट्रिपल रीड हारमोनियम। तो मैं तीनों को आपको डेमोन्स्ट्रेट करके बताता हूँ। ठीक है, तो देखिएगा साउंड कैसा है इसका। वैसे बहुत ही बढ़िया साउंड करता है ये, और अभी आपको दिखाता हूँ मैं करके, तो देखिएगा। तो ये सिंगल रीड पर था जो आपने अभी सुना। ये सिंगल रीड हारमोनियम का। रिश्ते सपनों की तरह होते हैं। अब देखेंगे डबल रीड हारमोनियम पर कैसी वॉइस है। डबल रीड 185 नंबर पर है इसमें, तो मैं पहले चेंज कर लेता हूँ डबल रीड पर 185। ठीक है, और टच रिस्पॉन्स मैं ऑफ कर देता हूँ, फिक्स कर देता हूँ। अब देखिए डबल रीड पर क्या साउंड करता है। तो ये था डबल रीड। अब इसमें एक ट्रिपल रीड का भी ऑप्शन है, वो भी आपको दिखा देता हूँ। 186 नंबर पर है वो मैं चेंज कर लेता हूँ पहले। 186 हारमोनियम 3, इसमें ट्रिपल रीड हारमोनियम है। तो आइए देखते हैं इसका कैसा साउंड रहेगा। तो फ्रेंड्स ये था तीनों वॉइसेस का डेमो। रिश्ते सपनों की तो आप इससे देख सकते हैं कि हारमोनियम का साउंड बड़ा रियलिस्टिक सा इसमें फील कर रहा है, और मोस्टली पियानोज में ऐसा होता नहीं है। लेकिन अगर आप क्लासिकल सिंगिंग के लिए जाना चाह रहे हैं तो हारमोनियम बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए। बट तीनों साउंड से ऐसा लगता है कि इसमें भी काफ़ी अच्छा हारमोनियम बज रहा है।